अस्सलाम वालेकुम दोस्तों बिराबो सारे बिरामे को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करें ना सारे बिरा ठीक हो। अच्छा भाईजान एक मेरे सारे भाई हैं दोस्त हैं बड़े पुराने आजड़ी हैं माशाल्लाह। ये इन्हें दा भेड़ा वगैरह चरे दे रहे हैं अक्सर जरा ना ये मेहनती बहु मेहनती बंदे ते इन्हें दा ना मोहम्मद असलम है। तकरीबन कितनी साल तो गोदा ते भेड़ा चराइने थी गए 20 तो 25 साल थी गए माशाल्लाह। ये इन्हें भेड़न और इन्हें को जरा ना सवेरे सवेरे घरों निकल दें तो शाम तक इन्हें को माशाल्लाह चरेंदे रहे मैंने। ये पर सामने ए भाई है वे